हड्डियों और जोड़ों में से कट कट की आवाज आना व उठते बैठते होता है दर्द, इसे 3 दिन लीजिए। नमस्कार दोस्तों, अगर आपको भी उठते बैठते चलते समय हड्डियों और जोड़ों में से कट कट की आवाज आती है और घुटने और कंधे में तेज दर्द होता है तो दोस्तों आप वात दोष से पीड़ित हैं और मेडिकल भाषा में इसे क्रेपिटस कहा जाता है। अक्सर ये बीमारी दोस्तों बूढ़े बुजुर्ग में देखने को मिलती है, लेकिन आज के समय में खराब खान पान और शरीर में कई तरह की कमियों के कारण बच्चों से लेकर बूढ़ों तक अब ये समस्या हर किसी में होने लगी है। और अगर आपको भी ये लगता है कि आपकी हड्डियों में से कभी कटकट की आवाज या जोड़ों में कभी दर्द नहीं हो सकता, तो आप पूरी तरह से गलत हैं, क्योंकि ये जो समस्या है इतनी तेजी से बढ़ रही है, इसका सही समय पर उपचार न किया जाए तो शरीर में कई तरह की बीमारियां लग सकती हैं। तो चलिए ये देखते हैं कैसे आप अपने जोड़ों और हड्डियों में कटकट की आवाज को बंद कर सकते हैं और उसमें होने वाले तेज दर्द का उपचार कर सकते हैं। इसके लिए आपको दोस्तों यहाँ पर 2 उपाय बताए जाएंगे। पहला उन लोगों के लिए है जिनकी हड्डियों में से कटकट की आवाज आती है, साथ ही साथ हड्डियों, जोड़ों, घुटनों में से तेज दर्द होता है। और दूसरा उपाय उन लोगों के लिए है जिनके सिर्फ अभी हड्डियों में से कटकट की आवाज आती है लेकिन अभी उनके दर्द नहीं होता। पहले उपाय के लिए आपको दोस्तों यहाँ पर लेने हैं ये भुने हुए चने। दोस्तों हड्डियों को मजबूत करने के लिए हम कई तरह की मेडिकल से महंगी दवाइयां खाते हैं, लेकिन देसी खुराक जो है वो है ये भुने हुए चने, क्योंकि इसमें पाए जाने वाला कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, रेशे, कैल्शियम, आयरन और कई तरह के विटामिन हमारी हड्डियों को तो मजबूत करते हैं, साथ ही साथ उसमें होने वाले तेज दर्द को रोकते हैं। आप दोस्तों यहाँ पर ये चने लीजिए और इसके साथ आपको इधर लेना है 1 गिलास दूध। आप यहाँ पर 1 गिलास गर्म दूध लीजिए और साथ में लीजिए आप दोस्तों यहाँ पर गुड़ को। जोड़ों में होने वाले दर्द और कटकट की आवाज खत्म करने के लिए दोस्तों गुड़ भी बहुत फायदेमंद है। आप दोस्तों सबसे पहले गुड़ को इस तरह से बिल्कुल बारीक पीस लीजिए। आपको जो गुड़ है तकरीबन इतना लेना है और इतने गुड़ को बिल्कुल बारीक पीस लेना है। और पीसने के बाद अब हम यहाँ पर इसमें डालेंगे चने दोस्तों आपको यहाँ पर 1 मुट्ठी के बराबर लेने हैं। आप यहाँ पर इस तरह से चने डालिए और आप चाहे तो ये चने के ऊपर से छिलका जो है वो इसको उतार सकते हैं और फिर आप इन्हें अच्छे से मिला लीजिए। इस खुराक को दोस्तों आपको सुबह के समय लेना है। आप सुबह जब नाश्ता करें, नाश्ता करने के साथ आप इसे खा सकते हैं और उसके 15 से 20 मिनट के बाद आपको दूध पीना है। आप 1 गिलास दूध जो है हल्का गर्म इसके साथ लीजिए, पर दूध में दोस्तों आपको मीठे का इस्तेमाल नहीं करना, यानी कि आप चीनी नहीं डालनी। अगर आप चाहते हैं तो हल्की सी मिश्री डाल लीजिए, नहीं तो आप दूध को बिल्कुल प्लेन ऐसे ही लीजिए। दिन में दोस्तों आपको इसका इस्तेमाल सिर्फ 1 बार करना है। आप 1 बार सुबह खाली पेट या नाश्ते के साथ अब इसे लीजिए और 1 हफ्ते तक लगातार इसके इस्तेमाल से आप दोस्तों देखेंगे कि आपकी हड्डियों में मजबूती आएगी और जोड़ों और हड्डियों में होने वाला दर्द भी गायब होगा। और जो लोग वात दोष से पीड़ित हैं, यानी कि उनकी हड्डियों में से आवाज आती है लेकिन दर्द नहीं होता, उनको यहाँ पर लेना है 1 गिलास गर्म पानी और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर लेना होगा मेथी को, यानी कि फेनिग्रीक सीड को। शरीर में से वात दोष को दूर करने के लिए और हड्डियों और जोड़ों में आने वाली कटकट की आवाज को रोकने के लिए मेथी दाने का प्रयोग दोस्तों हमारे बड़े बुजुर्ग लंबे समय से करते आ रहे हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है कि 1 चम्मच जो है मेथी दाना आपको 1 गिलास हल्के गर्म पानी में कुछ इस तरह से डाल लेना है और डालने के बाद आप इसे रात भर रखिए और सुबह आपको इस मेथी दाने को पानी को पीना है और साथ में ये मेथी का जो दाना होगा इसको आपको चबा चबा कर खाना है। इसके दोस्तों 3 से 4 इस्तेमाल से ही आप देखेंगे आपके शरीर में से वात दोष दूर होगा, हड्डियों और जोड़ों में से होने वाली कटकट की आवाज गायब होगी और आने वाले समय में आपको दोस्तों कभी इसकी समस्या भी नहीं होगी। आप चाहे तो इन दोनों उपाय का इस्तेमाल एक साथ भी कर सकते हैं। आप सुबह खाली पेट इस मेथी दाने का पानी को लीजिए और साथ में नाश्ते के साथ आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये खुराक इतनी फायदेमंद है कि आपकी हड्डियों और जोड़ों को बेहद मजबूत बनाएगी और उसमें आने वाली कटकट की आवाज को भी गायब करेगी, जिससे शरीर की थकान दूर होगी और शरीर में नई चुस्ती और फुर्ती देखने को मिलेगी। आज की जानकारी बस यहीं तक थी। पसंद आए तो इसे लाइक और दोस्तों में भी शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।